मैं आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाला हूँ। डीजल व्हीकल लेके आ रहे हैं पहाड़ों में, बर्फ में, तो गाड़ी को किस तरीके से प्रोटेक्ट करना है, गाड़ी का किस तरीके से ख्याल रखना है, गाड़ी किस तरीके से सेफ रखनी है। तो मैं अपनी गाड़ी को यहाँ लेके आया हूँ। ये देखो, मैं अभी पहले तो इसका बोनेट खोलता हूँ आपको, ताकि चीजें समझा पाऊँ मैं थोड़ा बेहतर तरीके से। ये बोनेट खोल दिया मैंने अपनी थार का। अब इसमें क्या रहता है, नेगेटिव टेम्परेचर में आओ ना, तो सबसे ज्यादा जरूरी है कि गाड़ी का ये रेडिएटर वाला पार्ट है, ये ढका रहना चाहिए। ये आप ढक पाओ तो बहुत अच्छी बात है भाई, यहाँ के लोकल ढकते हैं, मैं भी ढकता हूँ। गाड़ी को स्टार्ट करना हो ना, तो मेरा मानना ये है कि आइडलिंग पे कम, मतलब 5-10 मिनट आइडलिंग रखो, उसके बाद में 1-2 किलोमीटर चला लो गाड़ी। और बार बार अगर आप आइडलिंग पे ही स्टार्ट करोगे तो फिर यार क्या रहता है, जो इनमें BS6 व्हीकल में वो DF फिल्टर वाला इशू है ना, DF वाला इशू वो शुरू हो जाता है। तो उस चीज़ का आपको खास तौर पर ध्यान रखना है। उसके अलावा मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि आप इस चीज़ को प्रोटेक्ट कर लोगे तो बहुत अच्छी बात है। यहाँ के लोकल क्या करते हैं, नीचे तक यहाँ तक तिरपाल डालते हैं, इस तरफ और उस तरफ पूरा तिरपाल आगे से फ्रंट पूरा ढक देते हैं, और इतना ही पार्ट आपको ढकना है। मेरे अकॉर्डिंग पूरी गाड़ी ढकने की नीड नहीं है। मैं अपनी गाड़ी को ढकता हूँ, बस इतना ही ढकता हूँ, और रेगुलर मेरी गाड़ी स्टार्ट हो रही है। अभी तक टचवुड कोई इशू नहीं आ रहा है। बाकी मैं एक और आपको कहना चाहता हूँ, आप अपनी गाड़ी स्टार्ट करो। जैसे ये मैं अभी सबसे पहले इसको ऑन होने दो गाड़ी को, ठीक है, गाड़ी को पहले ऑन होने दो। मतलब सीधी सी बात है, आप 2 मिनट के लिए अपनी गाड़ी को ऐसे छोड़ दो, उसके बाद में सेल्फ मारो, गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। और गाड़ी को स्टार्ट ज़्यादा देर खड़ी नहीं रखना है, खड़ी गाड़ी को स्टार्ट नहीं रखना है, डीजल व्हीकल को स्पेशली। और आप अगर खड़ी गाड़ी को बार बार स्टार्ट रखोगे तो क्या रहता है कि वो इसमें से धुआं सा निकलने लग जाता है। फिर पता है बहुत लोग घबरा जाते हैं कि यार इसमें से ये वाइट धुआं निकल रहा है। और घबराने की जरूरत नहीं है, वो एक तरीके से कहे तो कि कार्बन सा जमा हो जाता है, ठीक है। उसके लिए भाई पता है क्या करना है, तभी तो मैं कह रहा हूँ 5-10 मिनट गाड़ी को स्टार्ट रखो। अगर धुआं ज़्यादा निकल रहा है ना, फर्स्ट गियर लगाओ, थोड़ा सा रेस अप कर दो, थोड़ी देर में ही वो सारा धुआं निकल जाएगा। बस वो ही इशू होता है। अगर वो धुआं नहीं निकले ना, तो इसमें इंजन चेक लाइट आ जाती है। महिंद्रा में तो आ ही जाती है भाई, मैंने देख रखा है। बाकी यहाँ से सभी गाड़ियाँ फ्लैट बेड पे जाती है। कल 2 दिन पहले एक हाइलक्स भी फ्लैट बेड पे जा रही थी। तो कुछ लोग कहते हैं कि वो गाड़ी ले लो, वो ऐसे है, ऐसा कुछ भी नहीं है। डीजल मीन्स डीजल एक जैसा होता है हर गाड़ी में, और आजकल टैंक सब गाड़ियों का एक जैसा होता है। नई गाड़ियों में क्या रहता है कि प्लास्टिक फाइबर इस टाइप के टैंक आने लगे। पहले लोहे का आता था, तो लोग नीचे आग जला लेते थे और गाड़ी स्टार्ट हो जाती थी। और अब भी पता है लोग क्या करते हैं कि नीचे आग जलाते हैं डेली बेसिस पे। अगर पुरानी गाड़ी है तो मत जलाओ यार, क्या नीड है। ये देखो, गाड़ी का फिल्टर होता है वहाँ पे, सब गाड़ियों का अलग अलग होता है। जैसे मेरी गाड़ी डीजल है तो मेरा फिल्टर उस कॉर्नर में है, उस फिल्टर पे मैं पानी गिराता हूँ। ये जहाँ आपका इंजेक्टर्स रहते हैं, इंजेक्टर पे गर्म पानी गिरा दूँ, ठीक है। उसके अलावा जिन गाड़ियों में ना टर्बो है तो थोड़ा सा चाहो तो, बाकी इतना मैंडेटरी नहीं है, टर्बो में भी आप थोड़ा सा पानी गिरा सकते हो। क्योंकि टर्बो की जो लिंक रोड है ना, वो भी फ्रोजन हो जाती है। और अगर लिंक रोड फ्रोजन हो गई ना, तो पता है क्या है, फिर सीधा इंजन लिखा आएगा। फिर आपको ना अपनी गाड़ी को फ्लैट बेड पे ही लेके जाना पड़ेगा, कोई सॉल्यूशन नहीं है। और आपको कितने कितने घंटे में गाड़ी का क्रैंक मारना चाहिए, तो 3-4 घंटे 5 घंटे में एक बार मार सकते हो, वैसे कोई दिक्कत नहीं है। मैं बताऊं, मैं अपनी गाड़ी को रात में 11-12 बजे एक बार क्रैंक मारता हूँ। उसके बाद मॉर्निंग में मैं 10 बजे भी मार लेता हूँ, कई बार 9 बजे क्रैंक मार लेता हूँ। तो इतना चलता है। लेकिन अगर आप विंटर स्पीति जैसी जगहों पे हो, लद्दाख जैसी जगह पे हो, जो जगह बहुत ज़्यादा ठंडी है, तो ऐसी जगहों पे आप मान के चलो कि 4 घंटे का एक औसत रख सकते हो। क्रैंक मारो, 5-1 मिनट स्टार्ट रखा करो भाई, ज़्यादा नहीं, 5 से 10 मिनट। थोड़ा सा इंजन की सुई ऊपर आई, बस ठीक है, दैट्स ऑल। स्पेशली BS6 व्हीकल जिनमें यूरिया डलता है, नहीं तो ना भाई आपको यहाँ पे एक एरर और आती है। ये मेरे को ना महिंद्रा वाले ने ही बताया था कि दीप भाई यहाँ पे एक यूरिया की एरर आ जाती है मोस्ट ऑफ इस एरिया में, जो आते हैं ना, मोस्ट ऑफ तो वही आती है। तो उसने ही मेरे को बताया था वहाँ के मैनेजर ने कि आप यार 5-1 मिनट गाड़ी स्टार्ट रखना, 5-10 मिनट। और बाकी मैंने पता क्या महसूस किया है इतने दिन में, मैंने अपनी पूरा सर्दी का टाइम ना मैंने पहाड़ों को दे दिया। इस साल का मान के चलो मेरे को 3रा मंथ चल रहा है ये, ठीक है। 3 मंथ मतलब हो ही जाएंगे, कुछ दिनों में मेरे 3 मंथ कंप्लीट होने ही वाले हैं। बस 2-4 दिन में मेरे मान के चलो कि 90 दिन पूरे हो जाएंगे। मैंने बहुत बड़ा ट्रैवल किया है इस बार। तो मैंने क्या देखी ये चीज़ कि गाड़ी को ना आप चला लो तो ज़्यादा बेहतर है, एरर नहीं आती है। उसके अलावा गाड़ी स्टार्ट करो, अगर गाड़ी स्टार्ट होने में दिक्कत आ रही है, खर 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 कर रही है, कोई भी टाइप का इशू आ रहा है ना, तो भाई मैं ज़्यादा ज्ञानी तो नहीं हूँ,
ठीक है। लेकिन मैंने खुद की गाड़ी के साथ इतने दिन रहते हुए जो मैंने फील किया है, मैं बस वो आपके साथ में अपना वाकया बयां कर रहा हूं। उसके अलावा मेरा और कोई ऐसा टारगेट नहीं है कि मैं आपको कोई नई चीज़ बताऊं, ठीक है। आप हो सकता है मुझसे ज़्यादा नॉलेज रखते होगे, लेकिन मैं मेरा वाकया बता रहा हूं जो मेरे साथ हुआ और जो मेरी गाड़ी मेरे साथ अभी मेरा परफॉर्मेंस चल रहा है गाड़ी का, जिस तरीके से चल रहा है वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो भाई आपको क्या करना है, अपनी गाड़ी को स्टार्ट मैंने बताया कि इतनी देर में करना है, मतलब ठीक है, जैसे ज़्यादा नेगेटिव टेम्परेचर हो तो अच्छा। जब आप स्टार्ट करते हो, स्टार्ट होने में थोड़ा सा दिक्कत करे ना, तो भाई सबसे बढ़िया बताऊं, इतना सा पानी गर्म करो, एक लोटा या एक जग भर के फिल्टर पे गिरा दो, स्टार्ट करो। ऐसे स्टार्ट होगी जैसे कि आप दिल्ली राजस्थान में कहीं भी स्टार्ट कर रहे हो, उस टाइप से गाड़ी आराम से स्टार्ट हो जाती है। और अगर विंटर स्पीति में हो तो अकेले फिल्टर से काम नहीं चलेगा, फिर आपको ना इंजेक्टर्स पे भी थोड़ा सा पानी गिरा सकते हो, इससे कोई ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। लिमिटेड पानी गिराना है, वायरिंग पे मत गिरा देना कल को कि वायरिंग जल जाए या कोई नुकसान हो जाए, इस बात का ख्याल रखना है। और बाकी सेंसर वाली गाड़ियाँ हैं, इनमें बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। अच्छा, उसके अलावा अगर आपकी गाड़ी फ्रोजन ही होगी, कोई सोल्यूशन नहीं है, उसके बाद में पता है फिर क्या होता है, उसके बाद में आपको टैंक के नीचे आग लगाते हैं बहुत से लोग। अपनी गाड़ियों में नहीं लग सकती भाई, क्योंकि ये गाड़ियाँ अब जो नए वेरिएंट आए ना, इनमें टैंक जो होता है वो लोहे का नहीं होता है, मतलब एक तरीके से क्या होता है, प्लास्टिक का होता है, तो अपन आग नहीं लगा सकते। तो अपन को क्या करना है कि गाड़ी को स्टार्ट ही करते रहना, सबसे बढ़िया सॉल्यूशन है। मैं जहाँ तक मैंने देखा ना, मेरी गाड़ी में चुसूल में था, जो लद्दाख का बहुत ठंडा इलाका है भाई। द्रास में मेरी गाड़ी आराम से स्टार्ट हुई, लेकिन चुसूल में मेरी गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई थी। वहाँ मेरे को न्योमा, चुसूल, हानले, उन एरियाज़ में ना बहुत ज़्यादा ठंड थी, तो उधर मेरे को क्या है डीजल हीटर चलाना पड़ता था, ठीक है। हॉट एयर देनी थी, सीधी सीधी सी बात है, अंदर की चीज़ों को पिघलाना था। अगर आपके पास ऐसी चीज़ नहीं है ना, आप बढ़िया 2000 वोल्ट वाला ड्रायर रखते हो तो वो भी चला सकते हो, अगर आपके आसपास लाइट है तो, ठीक है। कुछ ही इसमें 2-4 चीज़ें होती है वो फ्रोजन हो सकती हैं, और अगर आपका टैंक फ्रोजन हो गया उसके बाद भाई सॉल्यूशन जल्दी से नहीं बनेगा। बाकी आप लद्दाख कर रहे हो तो विंटर डीजल मिल जाएगा, आप स्पीति कर रहे हो तो विंटर डीजल मिल जाएगा। स्पीति में 2 प्रकार के डीजल मिल रहे हैं, एक सिंपल और एक विंटर डीजल भी मिल रहा है यहाँ, ठीक है। इसमें पता नहीं कुछ भी एंटी फ्रोजन टाइप की कोई चीज़ डली रहती है जो इतना गाड़ी को नुकसान नहीं कर रही है अभी तक, तो मतलब गाड़ी स्टार्ट हो जाती है आराम से। तो ये चीज़ें आ गई अपने इंडिया में भी, आप कर सकते हो वो चीज़ें। मैं रिकमेंड बस यही है कि मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप पेट्रोल पंप से डीजल डलवा सकते हो एंटी फ्रोजन। आप टैंक में क्या डाल रहे हो, वो क्या प्रयोग करना है, उसके बारे में मैं आपको कुछ भी नहीं कहना चाहूँगा। तो मेरा बस इतना सा ही कहना है कि अपने व्हीकल की केयर करो, इसको पूरा ढक के रखो, इसमें कोई बेइज्जती नहीं है। यहाँ के लोकल तो रजाइयों से ढक देते हैं पूरी गाड़ी को, यहाँ रजाई, यहाँ रजाई, यहाँ रजाई, ऊपर रजाई, उसके बाद पूरी के ऊपर तिरपाल, बहुत एक्सट्रीम तरीके से ढकते हैं क्योंकि टेम्परेचर बहुत नेगेटिव रहता है। और बाकी इसको खुला कम ही रखा करो, मैं तो आपको ये रिकमेंड करूँगा, क्योंकि इंजन है ना, बस आप सोचते हो कि धूप लगा लो, कुछ कुछ जगहों पे धूप लग के गाड़ी स्टार्ट हो सकती है, बट हर जगह धूप लग के स्टार्ट नहीं होती है। यहाँ उतनी अच्छी धूप नहीं आती है यार, ठीक है। आती है दिन के समय में, खाजा के आसपास बहुत अच्छी धूप आती है, बट यहाँ ठीक ठाक आती है। तो मेरा मानना यही है कि अपने व्हीकल को प्रोटेक्ट करके रखो, स्टार्ट करो, आइडलिंग पे 10-1 मिनट रखो, उसके बाद में मौका लगे तो अपनी गाड़ी को 1-2 किलोमीटर चला लाओ, खड़ी कर दो, शाम को चला लाओ, खड़ी कर दो, रात में एक सेल्फ दे दो, फिर सुबह सेल्फ आराम से ले लेगी, कोई दिक्कत नहीं है। ये आलस कभी मत करना कि मैंने अभी सेल्फ दे दी, अब मैं 24 घंटे सेल्फ नहीं दूंगा, फिर आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, फिर आपको गर्म पानी वगैरह सब जगह डालना पड़ता है। हो रहा है बाकी आपका खुद का व्हीकल है, केयर करो अपने व्हीकल की। और कोई भी सवाल हो मुझसे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो आप इंस्टाग्राम पे, द दीप ढाल करके मेरा इंस्टाग्राम है। आप मेरे को कभी भी कोई भी क्वेश्चन करोगे मैं उसका रिवर्ट करूँगा, रिप्लाई दूंगा। बाकी मैंने मोटा मोटा ट्राई किए कि आप सारी बातें समझ पाओ। बाकी अगर हाँ टैंक जम जाता है तो भाई आजकल क्या रहता है कि टैंक जम गया ना तो हाँ डायरेक्ट आग मत ले लो। कुछ लोग यहाँ ट्राई करते हैं कि प्रेशर कुकर रख देते हैं ऊपर को चूल्हे के, और प्रेशर कुकर की जो सीटियाँ बजती हैं ना उससे भी चीज़ें पिघल जाती है। तो ऐसे तरीके करते हैं, अपनी जिम्मेदारी से करोगे जो भी करोगे अगर टैंक जमता है तो। मैं तो आपको ये कहना चाहूँगा कि ये नौबत आए नहीं, उससे पहले ही चीज़ें समेटी जाए तो ज़्यादा बढ़िया है। तो आप अपनी गाड़ी को स्टार्ट करते रहो, गाड़ी को थोड़ा बहुत चलाते रहो। आप बिल्कुल लेके आ सकते हो विंटर में अपनी गाड़ी, बस थोड़ा सा गाड़ी के अगर लेके आ रहे हो तो एक कंबल भी ले आओ, डाल देना बोनेट में, क्या हो जाएगा, ठीक है। उससे गाड़ी को थोड़ा बहुत हवा से बचत मिल जाएगी। चल 20% ही मिल रहा है, लेकिन 20% हेल्प तो मिल रहा है ना, 20% की हेल्प तो हो रही है, तो आप वो कर सकते हो, आपकी गाड़ी सेफ रहेगी। और राइट नाउ मैं यहाँ कर रहा हूँ कैंपिंग इस जगह पे, और इतनी तेज़ धूप है
ओहो, मतलब सब वाइट रहता है ना, तो ये इस तरीके के चश्मे लगाने पड़ते हैं। मैं पहले तो नॉर्मल लगाता हूँ, बाहर आता हूँ तो ये मोटे वाला लगाता हूँ, बड़ा कंफर्टेबल है। होपफुली आपको ये छोटा सा वीडियो, इन्फॉर्मेटिव वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट। जय हिंद, जय भारत।